बरसात का मौसम चल रहा है। इस समय सभी को सर्दी खांसी जुकाम की प्रॉब्लम बहुत ही आम हो गई है। इससे बचने के लिए बहुत ही कारगर नुस्खा है जो कि मैं आज आपको बताने जा रही हूँ। ये बड़े बुज़ुर्ग और बच्चे जवान कोई भी इसे इस्तेमाल कर सकता है। तो इसमें आपको सबसे पहले करना क्या है, बाज़ार में आती है पीपली, छोटी छोटी इतनी बड़ी बड़ी डंडी जैसी रहती है पीपली, मसाले में हम यूज़ करते हैं उसको। तो मार्केट से आप वो पीपली ले आइए। उस पीपली को तवे पे आप रोस्ट कर लीजिए, हल्का सा रोस्ट कर लीजिए उसको। और उसके बाद उसको आप दबाएंगे तो वो पाउडर फॉर्म में आ जाएगा। तो उसका पाउडर बना के आप शहद के साथ, 1 चम्मच शहद के साथ उसको थोड़ा सा मिला के आप उसको बच्चों को चटाइए, या जो भी उसको लेना चाहे, बड़े बुजुर्ग जो भी लेना चाहें उनको वो चटाइए। वो बहुत ही फ़ायदेमंद होता है।